सिखों ने भगत सिंह दिया, मुसलमानों ने अब्दुल कलाम और दलितों ने अम्बेडकर दिया, बाकी नारंगी अंडों ने क्या दिया? रुक, तेरे को बताते, तेरी माँ की चुत तेरी। रुका तो सुनो रखे, हम तो बताने के लिए बैठे हैं। चंद्रगुप्त मौर्य, सम्राट अशोक, राजा हर्षवर्धन, राजा विक्रमादित्य, पृथ्वीराज चौहान, महाराणा प्रताप, छत्रपति शिवाजी, चाणक्य, रानी दुर्गावती, चंद्रशेखर आजाद, सुभाष चंद्र बोस, भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव, वीर सावरकर, मंगल पांडे, अटल बिहारी वाजपेयी, लाल बहादुर शास्त्री, वीपी नरसिंह राव, नरेंद्र मोदी। सबसे प्रबल शस्त्र रचित रक्त चरित